अस्सलाम वालेकुम गाइस मेरे तीसरा व्लॉग है और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर भी करें। माशाल्लाह बहुत अच्छा वीडियो है, एंड तक देखें। ये परिंदों का मार्केट का वीडियो है। ये माशाल्लाह सफ़ेद मुर्गा है, बिल्कुल सफ़ेद वाइट कलर। वाइट पेपर है। और इसका रेट क्या है? जी इसका रेट आजकल 25,000 रुपये। और इसका ये कौन सा नस्ल है? ये मियावाली का नस्ल। माशाल्लाह आप लोग विजिट करें माशाल्लाह इस मार्केट का, बहुत अच्छे अच्छे परिंदे मिलते हैं यहाँ से। तो आप लोग इसको विजिट करें और इसका मार्केट का नेम बताएं आप। ये न्यू परिंदा मार्केट मिर्च मंडी चौसा।